उत्तर प्रदेश के मेरठ में आंधी बारिश के कारण अलग अलग जगहों पर 2 मकान ढह गए। एक महिला और उसकी 9 माह की बच्ची की मलबे में दबकर मौत हो गई। करीब 10 लोग घायल हुए। लखनऊ में आज सुबह 3 बजे तूफान आया। इससे सैकड़ों पेड़ और बिजली के पोल गिर गए। इसके चलते रास्ते बंद हो गए। वहीं मौसम विभाग ने आज राजस्थान, मध्य प्रदेश में तेज लू की आशंका जताई। महाराष्ट्र में भी तेज गर्मी रहेगी। इसके अलावा बिहार, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, नॉर्थ ईस्ट समेत 14 राज्यों में आंधी तूफान की चेतावनी। बारिश के साथ यहां तेज आंधी और बिजली का भी अलर्ट है।